भाई ये किर्लोस्कर का BM10 10 हॉर्स पावर का डीजल इंजन है। भाई इतनी रिलायबल कंपनी है किर्लोस्कर, बोली जाती है सबसे विश्वसनीय, और सबसे महंगा जनरेटर किर्लोस्कर का आता है। फिर भी भाई ये रोज बीमार होता रहता है, जैसे अमीरों के बच्चे रोज बीमार हो जाते हैं, वैसे भाई ये रोज बीमार हो जाता है। और 20-20 30-30 हज़ार वाले जो जनरेटर होते हैं दिन रात चलते हैं मजे से, चाहे जितना लोड रख दो। भाई ये देखो इनको रोज बुखार जुकाम खांसी पकड़ लेता है भाई। फिलहाल चालू हो गया है, बन गया, देखो अब कब तक चले ये।